नमस्कार दोस्तों, बीएसए ट्रिकी क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के आप लोग के इस क्लास में यहाँ पर आरआरबी एनटीपीसी का 2 अप्रैल 2016 का सिर्फ फर्स्ट का फुल पेपर आप लोग के साथ डिस्कस करेंगे। इस पेपर में जितने भी यहाँ पर जनरल नॉलेज यानी कि सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन है, टोटल 40 क्वेश्चन आते हैं, वो सभी आप लोग के साथ डिस्कस किए जाएंगे। तो जो भी यहाँ पर फिलहाल ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं, तो आज की इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखेगा। एक एक क्वेश्चन आप लोग के साथ डिस्कस किया जाएगा। ऐसे क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं। और दोस्तों एक बात आप लोग भी जानते हैं कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ ही साथ दोस्तों एक बात और आप सभी को बता देते हैं, देखिए कंपटीशन जो काफी टफ हो चुका है। इस बार जो पेपर का जो लेवल है, इस बार जो पेपर का आप लोग का जो लेवल है थोड़ा सा अगर हाई होता है, मॉडरेट होता है, तब आप लोग क्या करेंगे, क्योंकि जितने भी आप लोग के एनटीपीसी के एग्जाम पेपर हैं उन सभी में दोस्तों जीएस के काफी इजी क्वेश्चन आए हैं। लेकिन मैं जो आप लोग को अलग से सिलेक्टेड क्वेश्चन प्रोवाइड कराता हूँ उनको भी आप लोग साथ में लर्न करते हुए चलेंगे, तो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी। जितनी मैं आप लोग को क्लासेस प्रोवाइड करा रहा हूँ रेलवे के रिगार्ड में, तो आप सभी लोग उनको देखते चले जाइए, चाहे वो आप लोग के प्रीवियस ईयर से पेपर से रिलेटेड हो या फिर ना हो, लेकिन उन सभी क्लासेस को देखना बहुत ही आवश्यक है आप लोगों के लिए। एक एक क्वेश्चन मैं आप लोग के लिए सेलेक्ट कर रहा हूँ इस टाइम, क्योंकि दोस्तों अपना टारगेट सिर्फ यही है कि आप लोग का इस एग्जाम को कैसे भी करके फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक करना है। अगर दोस्तों आप लोगों में से कोई भी है जो सीरियस है इस एग्जाम को लेकर, तो वो हमारे साथ जुड़ जाइए और देखते रहिए इस बीएसए ट्रिकी क्लासेस को। और आप सभी का मुझे सब सपोर्ट चाहिए। आप लोग जितना ज़्यादा सपोर्ट कर सकते हैं, अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करेंगे, तो मैं भी आप लोग के लिए कंटिन्यू लगा रहूँगा जब तक मैं आप लोग को सिलेक्शन नहीं दिला देता। तो दोस्तों जुड़ जाइए हमारे साथ इस सफ़र में। चैनल पे नए सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने के लिए आप सभी लोग टेलीग्राम चैनल और ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि आज हम लोग 2 अप्रैल 2016 का सिर्फ फर्स्ट का पेपर डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन जो कि 3rd नंबर पे है आप लोग इस पेपर में, जीवों और पर्यावरण के बीच अन्योन्य क्रिया के वैज्ञानिक विश्लेषण और अध्ययन को क्या कहा जाता है, आपको यहाँ पर यह बताना है। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन आपका यही है कि जीवों और पर्यावरण के बीच अन्योन्य क्रिया के वैज्ञानिक विश्लेषण और अध्ययन को क्या बोला जाता है। इकोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी, एंटोमोलॉजी या फिर ऑर्निथोलॉजी। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट भी है लेकिन सिंपल है। ठीक है, करेक्ट आंसर होगा आप लोग का पार्थिकी यानी कि इकोलॉजी। ठीक है, चलिए फिलहाल अब देखते हैं आप लोग का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये रहा दोस्तों आप सभी की स्क्रीन पर। देखिए दोस्तों अब आपको बताना है कि बैडमिंटन के खेल में निम्नलिखित में से कौन सा एक हार्ड हिट ओवर हेड शॉट है जिसमें शटल को प्रतियोगी के पाले में तेजी से नीचे की ओर हिट किया जाता है। तो चलिए फिलहाल मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, ए, बी, सी या फिर डी। देखिए बैडमिंटन गेम की बात कर रहे हैं और ये शब्द आप लोगों का जुड़ा है स्मैश। ठीक है, तो स्मैश जो है बैडमिंटन के खेल में एक हार्ड हिट ओवर हेड शॉट है जिसमें जो है शटल को प्रतियोगी के पाले में तेजी से नीचे की ओर हिट किया जाता है। इसके बाद देखते हैं दोस्तों आप लोग का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि 8 नंबर पर है। काफी महत्वपूर्ण है ये क्वेश्चन, देखिए आप लोग के इस बार के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो देखिए आधुनिक प्रिंटर की गति को मापने के लिए, आधुनिक प्रिंटर की गति को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है। सीपीएम, आईपीएम, सॉरी एलपीएम, पीपीएम या फिर डब्ल्यूपीएम। देखिए अगर हम इस टाइम मॉडर्न प्रिंटर की बात करेंगे तो इसकी स्पीड को मेजर करने के लिए हम लोग जिस यहाँ पर यूनिट को यूज़ करते हैं वह हमारी उसे हम लोग बोलते हैं दोस्तों यहाँ पर पीपीएम यानी कि पेज पर मिनट। ठीक है, पेज पर मिनट यानी कि पृष्ठ प्रति मिनट। तो करेक्ट आंसर फ्रेंड्स यहाँ से आप लोग का क्या आएगा, सी वाला आप लोग का करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है इतनी बात, तो करेक्ट आंसर आप लोग का होगा सी। अब देखते हैं फिलहाल आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा स्टेम सेल का एक प्रकार नहीं है। दोस्तों अब आपको यहाँ पर यह बताना है कि निम्नलिखित में से जो है कौन सा एक स्टेम सेल का प्रकार नहीं है। तो देखिए करेक्ट आंसर की अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 14 में, तो 14 का यहाँ से सही जवाब आएगा आप लोग का डी वाला, फैट। फैट जो है एक स्टेम सेल का प्रकार नहीं है, बाकी आप लोग के दिए गए हैं जैसे कि नाभि रज्जु है, भ्रूण है, ठीक है ना, एम्ब्रायोनिक है, ये आप लोग के स्टेम सेल के प्रकार के टाइप दिए गए हैं। फिलहाल देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन, ये आपका हिस्ट्री का है और मैं देखिए आप लोग के लिए हिस्ट्री के अलग से, इन्वायरमेंट का भी अलग से दोस्तों आप लोग को वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूँ। हिस्ट्री, साइंस, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, मैंने कई सारी क्लासेस आपको अलग से सब्जेक्टिव भी कराई हैं, तो आप लोग उनको भी देखते रहा कीजिए। वो सारी क्लासेस भी आप लोग के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी। अगर आप लोग सीरियस हैं तो हमारे साथ लगे रहिए बस। महान सम्राट अशोक जो किस वंश के थे, तो देखिए ये आप लोग भी जानते हैं ये थे मौर्य वंश से संबंधित। ठीक है, और अब देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर, निम्नलिखित मस्जिदों में से, देखिए आपको अगर दिख नहीं रहा तो मैं जूम कर देता हूँ। देखिए निम्नलिखित मस्जिदों में से किसका निर्माण मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा किया गया था। देखिए शाहजहां के द्वारा किस मस्जिद का निर्माण किया गया था, तो ये 4 ऑप्शन में से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। देखिए जामा मस्जिद जो कि आप लोग की दिल्ली में है, इस मस्जिद का जो निर्माण है मुगल सम्राट शाहजहां के द्वारा किया गया था, इसलिए आप लोग का करेक्ट आंसर यहाँ से आप सभी का आ जाएगा ए वाला। रेलवे ने भी इसका आंसर ए को करेक्ट किया है।
श्रीलंका तब सिलोन को किस वर्ष डोमिनियन ऑफ सिलोन के रूप में स्वतंत्रता प्रदान की गई थी? आपको यहाँ पर ये बताना है। 1948 में, 72 में, 47 में या फिर 68 में। तो दोस्तों आप लोग को बता दें, करेक्ट आंसर होगा 1948। श्रीलंका तब सिलोन, देखिए पहले इसका नाम था सिलोन, इसको जो है 1948 में डोमिनियन ऑफ सिलोन के रूप में स्वतंत्रता प्रदान की गई थी। तो ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं हमारा अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग के सामने। दोस्तों अब आपको यहाँ पर यह बताना है, वैज्ञानिक नाम होमो सैपियंस, ये जो है किस, इसका अर्थ क्या है? देखिए होमो सैपियंस आप लोग भी जानते हैं इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है फिलहाल बुद्धिमान आदमी। ये आदमी का वैज्ञानिक नाम है होमो सैपियंस, ठीक है। तो करेक्ट आंसर होगा आप लोग का सी। आप देखते हैं फिलहाल आपका अगला क्वेश्चन। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पर यह बताना है कि निम्नलिखित में से किस देश को 2011 में स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी? देखिए 2011 में भी हाल ही में किसे स्वतंत्रता मिली है? तो ये देश फिलहाल आप लोग का दक्षिण सूडान है। तो करेक्ट आंसर यहाँ से फिलहाल आपका होगा बी वाला। चलिए फिलहाल अब देखते हैं आप लोग का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए दोस्तों अब आपको यहाँ पर क्या दिया गया है, कंप्यूटर के निर्माता उपयोगकर्ता के द्वारा एक बार प्रोग्राम किए जाने के बाद निम्नलिखित में से किसे जो है संशोधित नहीं किया जा सकता? तो ये होगा आपका EEPROM, रैम, डबल EEPROM या फिर रोम। तो फिलहाल आपको इसका करेक्ट आंसर बताना, ए होगा, बी होगा, सी होगा, फिर डी होगा। देखिए करेक्ट आंसर आपका है रोम, यानी कि रीड ओनली मेमोरी। तो आप सभी को बता दें, कंप्यूटर के निर्माता या फिर यूजर के द्वारा एक बार प्रोग्राम किए जाने के बाद इसमें जो है संशोधन नहीं किया जा सकता। ये आप लोग का है ऑप्शन डी वाला, बिल्कुल करेक्ट। इसके बाद देखते हैं दोस्तों फिलहाल आपका अगला वाला क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है सभी लोगों के लिए, स्पेशली ग्रुप डी में क्वेश्चन आप लोग के में आ भी सकता है, और NTPC के लिए तो मैं अलग से भी जो हार्ड लेवल के क्वेश्चन है वो अलग से भी प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो आप लोग सारी क्लासेस जरूर देखा कीजिए। अब देखिए आपको क्या दिया गया, जलियांवाला बाग हत्याकांड का आदेश ये किसने दिया था? जलियांवाला बाग हत्याकांड का आदेश ये फिलहाल किसने दिया था? देखिए ये थे आप लोग के कर्नल रेजिनॉल्ड डायर। तो ऑप्शन ए वाला जिसका भी आ रहा है बिल्कुल करेक्ट है। करेक्ट आंसर होगा फिलहाल आपका ए। अब देखते हैं फिलहाल आपका अगला क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है पॉइंट आप लोग को बिल्कुल सही रखा है? जैसे कि रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब उल्टा होता है, रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब मूल छवि से दोगुना होता है, रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब का जो आकार वस्तु के समान होता है, या फिर रेटिना पर निर्मित प्रतिबिंब जो है उधर होता है। तो यहाँ पर कौन सा पॉइंट आप लोग को बिल्कुल सही दिया गया? तो आप सभी को बता दें कि रेटिना पर बनने वाला जो प्रतिबिंब है ये आप लोग का उल्टा होता है, इसलिए करेक्ट आंसर यहाँ से आप सभी का आएगा ए। क्लियर है इतनी बात? इसके बाद देखते हैं फिलहाल आपका अगला क्वेश्चन, जो कि काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए फिलहाल मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ कि निम्नलिखित में से सबसे अलग कौन सा है? लुब्धक, मंगल ग्रह, नेपच्यून या फिर शनि ग्रह? देखिए दोस्तों करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पर आप लोग का, ये है ए वाला लुब्धक यानी कि सीरियस, ठीक है। तो बाकी मंगल ग्रह, नेपच्यून और शनि ग्रह ये तो आप लोग के ग्रह दिए गए हैं। तो फिलहाल दोस्तों बाकी तो आप लोग के सारे ग्रह दे रखे हैं, लेकिन जो आपको दे रखे हैं यहाँ पर साइरस, ठीक है। तो दोस्तों ये क्या है आप लोग का साइरियस? तो दोस्तों ये जो है एक ब्राइटेस्ट स्टार है इन द नाइट स्काई, और इट्स नेम इज डिलीवर फ्रॉम द ग्रीक वर्ड। फिलहाल दोस्तों ये आप लोग का स्टार है, और इसकी जो हमारे अर्थ से जो डिस्टेंस है ये है 8.611 लाइट ईयर्स। ओके चलिए फिलहाल अब देखते हैं फिलहाल आपका अगला क्वेश्चन, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। रेडियम जो है किस खनिज से प्राप्त किया जाता है? चलिए दोस्तों अब आप सभी लोगों को यहाँ पर ये बताना है, देखते हैं आप लोगों में से कौन सबसे पहले जवाब देता है। रेडियम किस खनिज से प्राप्त होता है? तो सही जवाब है आप लोग का पिच ब्लेंड। करेक्ट आंसर होगा आपका डी। अब देखते हैं फिलहाल आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए 2015, अगर हम बात करें 14 जुलाई 2015 को उड़ान भरने वाला नासा का पहला अंतरिक्ष यान कौन सा है जिसका उद्देश्य प्लूटो की तरह प्रणाली पर आधारित? देखिए दोस्तों आपको बता दें 14 जुलाई 2015 को उड़ान भरने वाला नासा का पहला अंतरिक्ष यान कौन सा है जिसका उद्देश्य प्लूटो की ग्रह प्रणाली पर आधारित डेटा को एकत्र करना है। प्लूटो की ग्रह प्रणाली पर जितना भी यहाँ पर मौजूद डेटा है उसको कलेक्ट करना है। तो फिलहाल ये कौन सा आप लोग का नासा का पहला अंतरिक्ष यान है? इस अंतरिक्ष यान का नाम ही आपको बताना है। तो 4 ऑप्शन आपको दिए गए, न्यू प्लैनेट्स, न्यू हॉराइजन्स, कैसिनी, सोल्टिस या फिर दोस्तों यूरोपा। तो करेक्ट आंसर होगा आप लोग का न्यू हॉराइजन्स। करेक्ट आंसर आपका ये है। तो 14 जुलाई 2015 को इसने उड़ान भरी थी। ये नासा का पहला अंतरिक्ष यान है जिसका नाम है न्यू हॉराइजन्स, और इसका जो उद्देश्य है, जो एम है, वो है प्लूटो के ग्रह पर प्रणाली पर आधारित डेटा को एकत्र करना, उसको कलेक्ट करना। इसके बाद देखते हैं फिलहाल आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए फिलहाल आपको बताएगा। देखिए यहाँ पर आपको बताना है कि 2016 में दुनिया की सर्वप्रथम तेजी से असर करने वाला रेबीज रोधी दवा का जो लॉन्च किया गया है, और लॉन्च जो है ये किसमें किया गया था? भारत में, किस देश में किया गया? भारत में, इंग्लैंड में, दक्षिण अफ्रीका में या फिर जर्मनी में? आप सभी को यहाँ पर यह बताना है कि 2016 की बात है, दुनिया में सबसे पहले तेजी से असर करने वाला जो रेबीज रोधी दवा है इसका जो लॉन्च है ये किस देश में किया गया?
तो करेक्ट आंसर ये है हमारा अपना देश भारत। तो करेक्ट आंसर आप सभी का आएगा यहाँ से ए वाला। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी का क्लियर हो गया होगा। चलिए फिलहाल देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन, ये रहा आप सभी के सामने। देखिए NaCl का रासायनिक सूत्र क्या है? अमोनिया का है, पानी का है, नमक का है, फिर चीनी का। तो NaCl यानी कि सोडियम क्लोराइड, ये नमक का रासायनिक सूत्र है। तो करेक्ट आंसर फिलहाल आपका क्या आएगा? ये आएगा आपका सी वाला, इसको बोलते हैं सोडियम क्लोराइड। Na सोडियम है, Cl क्लोराइड है। ओके चलिए फिलहाल दोस्तों अब आप लोग यहाँ पर बताइए 2019 की अगर हम बात करें, इस साल रग्बी विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? 2019 में रग्बी विश्व कप की मेजबानी कौन करेगा? तो चलिए फिलहाल आप लोग बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा? न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड या फिर जापान। तो देखिए करेक्ट आंसर फिलहाल आपको जापान होगा। 2019 की इस बार की जो विश्व कप की मेजबानी है तो इसका फिलहाल करेगा ये जापान देश। तो करेक्ट आंसर आपका होगा डी। अब देखते हैं फिलहाल आपका अगला क्वेश्चन, जो कि आप लोग के हर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। CRISPR ये क्या है? ये इसकी फुल फॉर्म आप लोग को बतानी। क्लियर दिख रहा है ना सभी को? देखिए आपको क्या बताना है, CRISPR इसका अभिप्राय क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हैं कि आप लोग को 4 ऑप्शन आपको दिए गए हैं, ABCD। सबसे पहले आपको देखिए ऑप्शन दे रखा है यहाँ पर। चलिए फिलहाल आप लोग देख लीजिए, ऑप्शन देख लीजिए, मैं सीधे आप लोगों को करेक्ट बताऊंगा क्योंकि ऑप्शन पढ़ेंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा। तो देखिए जिसका भी यहाँ पर आंसर आ रहा है सी वाला बिल्कुल करेक्ट है। करेक्ट आंसर होगा आप लोग का क्लस्टर्ड रेगुलरली इंटरस्पेस्ड शॉर्ट पैलेंड्रोमिक रिपीट्स। ठीक है, क्या है? क्लस्टर्ड रेगुलरली इंटरस्पेस्ड शॉर्ट पैलेंड्रोमिक रिपीट्स। तो करेक्ट आंसर होगा आप लोग का ये सी वाला, क्लस्टर्ड रेगुलरली इंटरस्पेस्ड शॉर्ट पैलेंड्रोमिक रिपीट्स। क्लियर है? तो करेक्ट आंसर होगा आप लोग का यहाँ से सी वाला। तो सी फॉर आप लोग का क्लस्टर्ड, आर फॉर रेगुलरली, आई फॉर इंटरस्पेस्ड, ठीक है, एस फॉर शॉर्ट, पी फॉर पैलेंड्रोमिक और आर फॉर रिपीट्स। चलिए फिलहाल अब देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन। देखिए इसको रट लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। अब फिलहाल देखते हैं एक सिंपल सा क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा। चलिए फिलहाल आप लोग जवाब दीजिए कि राम खेलिया किस राज्य का एक लोक नृत्य है? अब आप सभी को यहाँ पर ये बताना है कि राम खेलिया जो है ये किस राज्य का लोक नृत्य है। तो चलिए फिलहाल बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर है आप लोग का यहाँ से सी वाला। तो यहाँ पर आपका आंसर आएगा बिहार। अब देखते हैं फिलहाल आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर क्या देगा, निम्नलिखित में से किस उपग्रह को फरवरी 2015 में सूर्य से होने वाली अत्यधिक उत्सर्जन की निगरानी करने के लिए स्पेस एक्स द्वारा प्रक्षेपित किया गया था, जो पावर ग्रिड संचार प्रणालियों एवं पृथ्वी के नजदीकी उपग्रह को प्रभावित करने वाला कर सकता है? तो कौन सा दोस्तों आप लोग का DSO या फिर दोस्तों आप लोग का DSCOVR या फिर XPLR या फिर DLVR? तो देखिए करेक्ट आंसर यहाँ से आपका क्या होगा? करेक्ट आंसर फिलहाल आपका बी वाला, ये आप लोग का दे रखा है DS कवर। ठीक है, तो करेक्ट आंसर होगा DSCOVR। इस उपग्रह को दोस्तों 2015 में सूर्य से होने वाले अत्यधिक उत्सर्जन की निगरानी करने के लिए स्पेस एक्स के द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। तो आंसर ध्यान रखिएगा, आपका आंसर है DSCOVR। इसके बाद देखते हैं फिलहाल आपका अगला क्वेश्चन, ये आप सभी के सामने। देखिए अब आपको बताना है, देखिए यहाँ पर आपको क्या दिया गया, एक सर्किट का प्रतिरोध अगर दोगुना कर दिया जाए, एक सर्किट अगर प्रतिरोध को दोगुना कर दिया जाए तो वोल्टेज समान रखने के लिए सर्किट में प्रवाहित विद्युत धारा का क्या करना पड़ेगा? विद्युत धारा को आधी बढ़ जाएगी, घट जाएगी, स्थिर रहेगी या फिर शून्य हो जाएगी? तो आइए देखिए इस क्वेश्चन को लगा कर दिखाते हैं आपको। आप लोगों ने पढ़ा होगा, ये तो पढ़ा होगा कि R बराबर क्या होता है? V/I होता है। ये आप लोग जानते हैं, ओम का नियम तो सभी लोग जानते हैं। ठीक है, प्रतिरोध यानी कि R बराबर होता है V/I। अगर वोल्टेज को समान रखना चाहते हैं, देखिए प्रतिरोध को हमने दोगुना कर दिया, यानी कि दोस्तों हमारा R जो हो गया अब 2R हो गया। अगर हम वोल्टेज को B ही रखना चाहते हैं तो दोस्तों हमें यहाँ पर धारा के लिए क्या करना पड़ेगा? धारा को कितना कर देंगे? तो धारा को जस्ट हम लोग आधा कर देंगे। तो धारा जब हमारी आधी घट जाएगी तो I पहले थी, I में से अगर हम I/2 घटा देंगे, अगर आधी घट जाएगी तो हमारा जो है वोल्टेज सेम रहेगा, समान रहेगा। तो दोस्तों यहाँ से अगर हम देखेंगे तो देखिए हमारा B बराबर क्या आएगा? I/2 आएगा, 2 से 2 हमारा कैंसिल हो जाएगा, फिर से हमारा RI रहेगा, B बराबर रहेगा IR, जो कि दोस्तों इसके समान है। तो दोस्तों इसका मतलब क्या है, यहाँ से आप लोग की आधी जो है घट जाएगी। तो इसको याद भी नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ आप लोग मेथड और लॉजिक से ही समझ सकते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन था। चलिए अब फिलहाल देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन। नई दिल्ली में स्थित भारतीय संसद भवन की रचना को किसके द्वारा तैयार किया गया था? नई दिल्ली में स्थित भारतीय संसद भवन की रचना को जो है किसके द्वारा तैयार किया गया था? अब आप सभी को यहाँ पर ये बताना है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए फिलहाल आप लोग बताइए दोस्तों, A आएगा, B आएगा, C आएगा, फिर D आएगा। देखिए करेक्ट आंसर है सर एडविन लुटियंस और सर हर्वर्ड वेकर। नई दिल्ली में जो हमारा संसद भवन है, संसद भवन की रचना को जो है यहाँ पर लुटियंस और हार्वर्ड वेकर के द्वारा तैयार किया गया था। तो जिसका भी आंसर यहाँ पर ए आया बिल्कुल करेक्ट, और ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए। अब देखते हैं फिलहाल आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए
ये रहा आप सभी की स्क्रीन पर। अब आपको यहाँ पर ये बताना कि मानव शरीर में मौजूद निम्नलिखित कोशिकाओं में से किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता। तो फिलहाल अब आपको यहाँ पर ये बताना है कि मानव शरीर में जो है किस कोशिका में जो है माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है। तो चलिए फिलहाल आप सभी लोग जवाब दीजिए। मानव शरीर में मौजूद निम्नलिखित कोशिकाओं में से किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता। तो ये है लाल रक्त कोशिकाएं, जबकि आप लोग का यकृत में, मांसपेशी कोशिका में और श्वेत रक्त कोशिका में पाया जाता है। लेकिन दोस्तों लाल रक्त कोशिका में नहीं पाया जाता। तो करेक्ट आंसर यहाँ से आप सभी का ए वाला हो जाएगा। इसके बाद देखते हैं फिलहाल आपका अगला क्वेश्चन। देखिए ये रहा आप सभी के सामने, किस प्राणी के जीनोम को, देखिए आपको यहाँ पर क्या है, किस प्राणी के जीनोम को नवंबर में प्रकाशित किया गया था जो 10 वर्ष तक बिना भोजन पानी के जीवित रह सकता है और मांस पिगलेट के रूप में भी जाना जाता है। तो दोस्तों आप सभी को यहाँ पर यह बताना है कि कौन सा ऐसा प्राणी है जिसके जीनोम को नवंबर में फिलहाल प्रकाशित किया गया था और 10 साल तक बिना भोजन और पानी के जीवित रह सकता है ये, और मास पिगलेट के रूप में भी जाना जाता है। फिलहाल ये आप लोग का है यहाँ पर टार्डीग्रेड। तो करेक्ट आंसर होगा आपका सी वाला टार्डीग्रेड। तो दोस्तों मैंने आपको पहले भी दिखाया था, ये आप लोग का टार्डीग्रेड है। इस प्रकार से जानवर होता है जो 10 वर्ष तक जो है बिना भोजन और पानी के जीवित रह सकता है। चलिए फिलहाल अब देखते हैं आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए दोस्तों अब आप लोग बताएंगे निम्नलिखित ग्रहों में से किस ग्रह का कोई भी चंद्रमा यानी कि उपग्रह नहीं है। ऐसा कौन सा जो ग्रह है जिसका कोई भी उपग्रह नहीं है। तो फिलहाल दोस्तों ये आप लोग का कौन सा ग्रह है, ये है शुक्र। तो करेक्ट आंसर यहाँ से आप सभी का सी वाला होगा। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रधानमंत्री के पद हेतु नामित किए जाने वाले व्यक्ति की न्यूनतम आयु जो है कितनी होनी चाहिए। 25 वर्ष है यदि वह राज्यसभा का सदस्य है, 25 वर्ष है यदि वह लोकसभा का सदस्य है, 30 वर्ष है यदि वह राज्यसभा का सदस्य है, या फिर 30 वर्ष है यदि वह लोकसभा का सदस्य है। तो दोस्तों आप बताइए दोस्तों करेक्ट आंसर फिलहाल आपका क्या होगा। तो देखिए सिंपल सी बात है, अगर उसकी उम्र 25 वर्ष है और वो लोकसभा का सदस्य है तो वह प्रधानमंत्री पद के लिए नामित किया जा सकता है। बाकी राज्यसभा का सदस्य है तो दोस्तों उसकी आयु आप लोग जानते हैं 30 वर्ष होगी। लेकिन जो सबसे सफिशियंट यहाँ पर आप लोग का जो आंसर होता है, क्योंकि आपको बताना न्यूनतम आयु, आपको न्यूनतम बतानी, तो न्यूनतम दोस्तों इस आधार पे हमारा जो है सिंपल सा बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अब देखिए कुछ लोग का आंसर यहाँ पर ये भी आ सकता है सी वाला, कि बिल्कुल यहाँ पर 30 वर्ष अगर आयु है और राज्यसभा का सदस्य है, क्योंकि आप लोग भी जानते हैं कि राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए कम से कम न्यूनतम आयु जो 30 होनी चाहिए। तो फिलहाल लेकिन न्यूनतम पूछा जा रहा है तो इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग सबसे न्यूनतम आप लोग का फिलहाल बी वाला होगा। अब देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर। 2013 में प्रक्षेपित किया गया भारत का पहला विशेष रक्षा उपग्रह निम्नलिखित में से कौन सा है। तो देखिए करेक्ट आंसर होगा, आप सभी को मैं बता दूं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आप सभी के लिए। करेक्ट आंसर है आपका ए वाला GSAT-7। ओके चलिए फिलहाल देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए हैं अब आप लोगों के लिए। महिलाओं ने पहली बार किस वर्ष में ओलंपिक खेलों की सभी स्पर्धाओं में हिस्सा लिया था। तो चलिए फिलहाल अब आप लोग यहाँ पर ये बताइए दोस्तों, यहाँ पर दिया कि महिलाओं ने पहली बार वर्ष जो है किस वर्ष में ओलंपिक खेलों की सभी प्रतिस्पर्धाओं में हिस्सा लिया था। तो देखिए करेक्ट आंसर क्या होगा आप सभी का, करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोग का यहाँ से बी वाला 2012 में। इसके बाद देखते हैं फिलहाल आपका अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने ये रहा। देखिए दोस्तों अब आपको बताना है कि बाह्य अंतरिक्ष में यात्रा करने वाला प्रथम मानव कौन सा है। बाह्य अंतरिक्ष में यात्रा करने वाला प्रथम मानव कौन सा है। तो ये है नील आर्मस्ट्रांग, यूरी गॉगरिन, बज एल्ड्रिन या फिर जॉन ग्लेन। तो देखिए करेक्ट आंसर फिलहाल आपका होगा बी वाला यूरी गॉगरिन। तो बाह्य अंतरिक्ष में यात्रा करने वाला प्रथम मानव यही है, यूरी गॉगरिन। इसके बाद देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर यह दिया कि भारतीय बाघों की घटती आबादी के संरक्षण के लिए शुरू की गई भारत की सर्वाधिक प्रसिद्ध वन्य जीव संरक्षण परियोजना प्रोजेक्ट टाइगर, ये किस साल शुरू किया गया था। तो दोस्तों प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत फिलहाल आपकी की गई थी 1973 में। तो यहाँ से आप सभी का आंसर बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखते हैं फिलहाल आपका अगला क्वेश्चन, ब्रह्मपुत्र नदी। तो चलिए फिलहाल अब आप लोग बताइए, यहाँ पर ब्रह्मपुत्र नदी की अगर हम बात करें तो निम्नलिखित में से जो है ये किस देश से होकर प्रभावित नहीं होती। ब्रह्मपुत्र जो नदी है ये निम्नलिखित में से किस देश से होकर प्रभावित नहीं होती है। चीन है, बांग्लादेश है, भारत है या फिर नेपाल है। तो करेक्ट आंसर फिलहाल आपका हो जाएगा यहाँ से डी वाला। करेक्ट आंसर क्या है, ये आपका डी वाला, नेपाल से प्रभावित नहीं होती है। इसके बाद देखते हैं फिलहाल आपका अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में उल्लेखित आपातकालीन प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया। देखिए जो आपातकाल यानी कि इमरजेंसी है, इमरजेंसी दोस्तों आप लोग के फिलहाल ली गई है जर्मनी से। अब देखते हैं फिलहाल आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग के सामने, क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से भारतीय राज्यों में से किसमें जो है केसर की खेती की जाती है। अब देखिए केसर है, बादाम है, ये सारी जो जितनी भी खेती हैं ये सारी जम्मू कश्मीर राज्य में की जाती है। तो यहाँ से आप लोग का करेक्ट आंसर फिलहाल आपका ए वाला होगा। ओके नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग के सामने, निम्नलिखित में से किस जर्मन वैज्ञानिक ने एक्स किरणों की खोज की थी। देखिए एक्सरेज की खोज की थी यहाँ पर विलियम रॉन्टजन ने। तो करेक्ट आंसर होगा आप लोग का ए। अब देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने ये रहा। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषण का कारण नहीं है। तो जल प्रदूषण का कारण इनमें से कौन सा नहीं है। तो दोस्तों ये आप लोग का तट पर मछली पकड़ना,
ये जल प्रदूषण का कारण नहीं है। बाकी घर का कचरा, समुद्री डंपिंग, तेल फैलना, ये सब जल प्रदूषण के कारण ही है। लेकिन मछली पकड़ना ये समुद्री जे आप लोग का जल प्रदूषण नहीं है। अब देखिए इस यमनी, ठीक है, इस यमनी पत्रकार और राजनेता को मानव अधिकारों के क्षेत्र में उसके योगदान के लिए 2011 में नोबेल शांति पुरस्कार सम्मानित किया गया था। ये महान व्यक्ति कौन है, इनका नाम आप लोगों को बताना है। तो देख लीजिए यहाँ से करेक्ट आंसर फिलहाल आपका है बी वाला, तवाकुल करमान। करेक्ट आंसर होगा आपका बी। तो दोस्तों इस यामिनी पत्रकार राजनेता को मानव अधिकारों के क्षेत्र में योगदान के लिए 2011 में नोबेल शांति पुरस्कार प्रदान किया गया। इसका नाम है तवाकुल करमान। इसके बाद देखते हैं हमारा अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये रहा आप सभी के सामने। देखिए दोस्तों अब आपको यहाँ पर ये बताना है कि पशुओं की प्रजातियां ज़्यादातर जो है किसके कारण जो है लुप्त प्राय हो रही है। तो दोस्तों अगर पशुओं की प्रजातियों के बारे में बात करें तो ज़्यादातर जो है आवास विखंडन होने की वजह से लुप्त प्राय हो रही है, इसलिए इसका आंसर यहाँ पर ए होगा। और ये रहा दोस्तों आज का अंतिम प्रश्न, मूल तत्वों की आवर्त सारणी बनाने वाले पहले वैज्ञानिक। दोस्तों यहाँ पर आप सभी को यहाँ पर ये बताना है मूल तत्वों की, मूल जितने भी तत्व उन सभी की आवर्त सारणी बनाने वाले पहले वैज्ञानिक कौन थे। तो देखिए आप सभी लोगों ने मेंडलीव की आवर्त सारणी जरूर पढ़ी होगी 9th और 10th क्लास में। तो करेक्ट आंसर यहाँ से आप सभी का सी वाला आ जाएगा, मेंडलीव। ठीक है, तो ये आप लोग के आवर्त सारणी बनाने वाले पहले वैज्ञानिक थे। उसके बाद आप लोगों ने आधुनिक आवर्त सारणी भी पढ़ी होगी, लेकिन अगर क्वेश्चन ऐसा आता है तो आपका आंसर होना चाहिए मेंडलीव। तो फिलहाल दोस्तों अगर आज की क्लास आप लोग को हेल्पफुल लगी हो और आप लोग चाहते हैं कि ऐसे क्लासेस आप लोग की डेली चलते रहे, तो आप सब लोग बस सपोर्ट कीजिए। सपोर्ट करने के लिए आप लोग को सिर्फ क्या करना है, 1 मिनट देना है। अगर आप सब लोग मिलकर 1-1 मिनट अपना देते हैं तो अधिक से अधिक वीडियो आप लोग शेयर कीजिएगा। ज़्यादा वीडियो को शेयर करेंगे, जितना ज़्यादा हो सकता है शेयर करते रहेंगे। तो उसके लिए दोस्तों मैं भी आप लोग के साथ कंटिन्यू जो है अलग अलग सब्जेक्टिव क्लासेस भी आप लोग को प्रोवाइड कराता रहूँगा। जैसे कि हिस्ट्री की क्लास आपकी अलग, इकोनॉमिक्स की अलग, जियोग्राफी की अलग, ठीक है, बायोलॉजी के अलग। जो भी मुझे लगता रहेगा कि अगर आप लोग के एनटीपीसी जिस प्रकार से कंपटीशन लेवल दोस्तों आप लोग का इंक्रीज हो रहा है, तो क्वेश्चन का लेवल भी आप लोग के लिए इंक्रीज किया जाएगा। मैंने दोस्तों अलग से भी क्वेश्चन आप लोग के साथ डिस्कस किए, बट मैं जब डिफिकल्ट क्वेश्चन आप लोग के साथ डिस्कस करता हूं तो कुछ लोगों को क्लासेस जो पसंद नहीं आती है। लेकिन दोस्तों डिफिकल्ट क्वेश्चन भी आप लोग को पढ़ने हैं। अगर पेपर थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का आ गया तब आप लोग क्या करेंगे। इसलिए दोस्तों हर टाइप के क्वेश्चन को अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिए। अभी समय पर्याप्त है, जब तक एग्जाम डेट नहीं आ जाती तब तक आप लोग पढ़ते रहिए। एग्जाम डेट जैसी आएगी आप लोग को तुरंत इन्फॉर्म किया जाएगा। ठीक है, तो बस हमारे साथ बने रहिए, साथ दीजिए, सपोर्ट कीजिए, अधिक से अधिक लाइक कीजिए। फिर मिलते हैं प्रीवियस ईयर के कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।